आज ही सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल ब्यूटी एंड हेल्थ टिप्स को और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो के अपडेट पाने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ब्यूटी एंड हेल्थ टिप्स। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, मैं आपकी फ्रेंड हमेशा आपके लिए कुछ ना कुछ स्पेशल लेकर आती हूँ, चाहे ब्यूटी से रिलेटेड हो या फिर हेल्थ से रिलेटेड हो। तो आपके लिए वो बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहते हैं। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप कॉमेंट करके बताते हो कि सच में ये चीजें वर्क करती हैं, तो मुझे बहुत ज्यादा खुशी होती है। तो आज भी कुछ स्पेशल लेकर आई हूँ। आज बात करेंगे हेल्थ के बारे में। जैसा कि जानते हैं, विंटर सीजन है तो कफ कोल्ड बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, गला खांसी बहुत बुरी तरह से जो है ना हो जाता है, गले में खराश बढ़ जाती है। कोई बच्चा है, बड़ा है, बूढ़ा है, कोई भी व्यक्ति है, उसे जब कफ खांसी यानी कि जुकाम वगैरह ज्यादा हो जाता है ना, तो बहुत ही ज्यादा इरिटेट फील करता है। कोई भी काम करना अच्छा नहीं लगता है, किसी भी चीज में मन नहीं लगता। तो मैं आपकी फ्रेंड आज इस चीज का सोल्यूशन लेकर आई हूँ। विंटर सीजन के अकॉर्डिंग रेमेडी आपके लिए बनाकर लाई हूँ, जो कि इतनी ज्यादा इफेक्टिव है कि आप सोच भी नहीं सकते हो। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी केवल 3 इंग्रेडिएंट की हेल्प से एक ऐसी मेडिसिन बनाना जो कि आपके सर्दी खांसी जुकाम को एकदम से दूर करेगी, जड़ से खत्म करेगी। तो बढ़ते हैं आगे वीडियो की तरफ। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जान लीजिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में छोटू सा बेल आइकन आ रहा होगा, उसे जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको सारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट भी मिल सके। सर्दी खांसी जुकाम से छुटकारा पाने के लिए आज जो रेमेडी, जो ट्रीटमेंट मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, उसको बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए गुड़। गुड़ यहाँ पर मैंने 1 या 2 चम्मच के बीच में लिया है गाइस। इसको अच्छे से क्रश कर लिया है। गुड़ जो होता है वो सर्दी खांसी जुकाम के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद रहता है, और सर्दियों का मौसम है तो सर्दियों में तो दी बेस्ट माना जाता है। बच्चे, बड़े, बूढ़े सब जो है इस रेमेडी को फॉलो कर सकते हैं, कोई किसी तरह का साइड इफेक्ट भी नहीं है। तो यहाँ मैंने सबसे पहले गुड़ लिया है, और अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैं यहाँ पर ले रही हूँ वो है काली मिर्च। जी हाँ, काली मिर्च को मैंने यहाँ पर क्रश किया हुआ है। ठीक है ना, आप इसको चाहें तो साबुत भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने हल्का क्रश कर लिया है ताकि ये इजीली जो है हम कंज्यूम कर सकें। ठीक है, तीखा ना लगे। तो ये मैंने यहाँ पर 1 स्पून के करीब लिया है यहाँ पर। ठीक है, काली मिर्च जो कि दरदरी पीसी हुई है। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैं यहाँ लूंगी गाइस, उसको लेने से पहले आपको मैं बता दूं कि काली मिर्च जो मैंने यहाँ ली है ना, काली मिर्च जो है वो आपके गले की खराश को, खांसी को, बलगम को, नजले को यानी कि कोल्ड वगैरह को एकदम से ठीक कर देगा। चाहे कोई बच्चा है, बड़ा है, बहुत ज्यादा नाक बह रहा है और बहुत ही ज्यादा खांसी है, लगातार बुरी हालत हुई पड़ी है, गला वगैरह बैठ गया है, तो काली मिर्च जो है ना रामबाण इलाज होता है गले की खराश को दूर करने के लिए और किसी भी तरह के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए। ठीक है, अब जो नेक्स्ट मैं यहाँ पर डाल रही हूँ गाइस वो है देसी घी। देसी घी मैंने गाय का लिया है, प्योर होना चाहिए, ध्यान रखना है देसी घी प्योर हो, तभी ये रेमेडी पूरी तरह से आपके ऊपर असर दिखाएगी। तो ये मैंने 1 चम्मच यहाँ पर देसी घी लिया है और इसको डालकर मैं अच्छे से इसको मिक्स कर लेती हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैं इसकी बना रही हूँ छोटी छोटी सी टैबलेट्स। ठीक है ना, और ये मैंने बॉल रख लिया है यहाँ पर। टैबलेट्स बनाकर मैं इसके अंदर रखती जाऊंगी। बहुत ही इजी है टैबलेट्स बनाना। इस तरह से आपने थोड़ा सा लेना है और इस तरह से अपने पाम पर रखकर इसे इस तरह से बना दीजिए। बस ये बन गई आपकी टैबलेट। इस तरह से सारी टैबलेट्स तैयार कर लीजिए। इक्वल साइज की बनाना। ये सारी टैबलेट्स बनाकर मैंने इसी बॉल के अंदर शिफ्ट कर ली हैं। और अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसका सेवन कब करना है और कितनी मात्रा में करना है। गाइज, आपने अपनी सर्दी खांसी जुकाम से छुटकारा पाना है तो आपने इसका सेवन दिन में 2 बार करना है, यानी कि 1 टैबलेट आपने सुबह लेनी है और 1 टैबलेट आपने शाम को लेनी है। इसको लेने के बाद आप ऊपर से गर्म पानी पी सकते हैं। ओके, आपने ऊपर से कुछ भी ठंडी चीज नहीं खानी है। जब भी इस टैबलेट को लेते हो कम से कम 1 घंटे तक आपने कुछ भी ऐसा ठंडा नहीं खाना जिससे आपके गले की प्रॉब्लम बढ़ जाए और ये मेडिसिन अपना असर ही ना दिखा पाए। ओके, आप जब भी इस टैबलेट को लोगे तो ऊपर से गर्म पानी पी सकते हैं। तो इस टैबलेट को लगातार लीजिए और अपनी पुरानी से पुरानी सर्दी खांसी जुकाम से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पाइए।
सो गाइज आई होप आपको आज का ये होम ट्रीटमेंट बहुत ज्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया ना तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन पर प्लीज प्लीज कमेंट करके बताना कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं और किस तरह की वीडियोस मुझे आपके लिए बनानी चाहिए। तो वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर पर ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं और मेरे दूसरे चैनल इंडियन वाइफ ऑन ड्यूटी को भी सब्सक्राइब करके मेरे उस फैमिली का भी हिस्सा बन जाइए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। स्टे हैप्पी एंड हेल्दी। बाय बाय।